सुप्रभात प्यारे बच्चों, आपका हिंदी की कक्षा में स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप सब घर पर कुशल मंगल होंगे। अच्छा, तो आज हम ना हिंदी की एक नई कविता बोलेंगे जिसका नाम है आजा चिड़िया। तो ये बताओ, आपने कभी चिड़िया को देखा है? देखते हैं ना, हम हर रोज हमारी छत पर आती है, हमारे घर पर आती है ना। तो चलो आज आपने भी मैम के साथ इस कविता को बोलना, ठीक है बेटा? चलो शुरू करते हैं। आजा चिड़िया आजा री, चुग चुग दाना खा जा री, मीठा गाना गा जा री। आजा चिड़िया आजा री, आती हूँ मैं आती हूँ, चुग चुग दाना खाती हूँ, चुग चुग गाना गाती हूँ, झट से ऊपर उड़ जाती हूँ। ठीक है बेटा, आपने भी अपने ना घर के ऊपर छत पर किसी बर्तन में ना पानी डालना है ताकि वो चिड़िया उसको पी सके, ठीक है? और दाना भी डालना